कहना के खा रहा हूँ मैं ठोकरे जहाँ में, तुम ही बताओ आका जाऊं भला कहाँ मैं। महसूस कर रहा हूँ दुनिया है एक धोखा, मतलब के यार सब है कोई नहीं किसी का। किसको मैं अपना जानूं किसका मैं लूं सहारा, मुझको तो मेरे आका है आसरा तुम्हारा। तुम ही मेरी सुनोगे तुम ही करम करोगे,